हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ इस SBA 2 के बारे में। जी हाँ, इसका पूरा नाम SBA यानी स्टील बट एयर 2 है और ये एक बड़ी वाइज़र के साथ आता है, इसलिए ये काफ़ी फेमस है और कंपनी ने काफ़ी बड़ी वाइज़र के साथ बनाया हुआ है। तो इसमें मेन थिंग क्या है, तो इसके साथ एक अलग सी रिफ्लेक्शन वाली एक वाइज़र आती है जो फ़िलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है। वो मेरी कहीं और थी और जिस टाइम मैं वीडियो शूट कर रहा था मेरा हेलमेट कहीं और था। तो मैं उसे अपने किसी दूसरे वीडियो में जब मैं बताऊंगा तो उसमें मैं बता दूंगा आपको। तो काफ़ी बढ़िया वैसे तो ये हेलमेट है और कंपनी का नाम भी काफ़ी बढ़िया है। एंड अगर हम बात करते हैं इसकी क्वालिटी की, तो क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है और कंपनी का आगे की तरफ एक ब्रांड नेम दिया जाता है स्टील बर्ड, और ये एक फ़ाइबर का, मज़बूत फ़ाइबर का बना हुआ है। और अगर हम बात करते हैं इसके फ्रंट में दिखने की, तो काफ़ी बढ़िया ये शो होता है। साइड की तरफ आपको दिखा देते हैं कि ये ISI सर्टिफाइड है। जी हाँ, अगर आपको अंदर की तरफ एक लोगो दिखता है और सॉरी, और काफ़ी बढ़िया मेरे को लगता है क्योंकि इसके अंदर जो एयर का फ्लो रहता है ना वो काफ़ी बढ़िया है। और आप देख सकते हैं ISI सर्टिफाइड है, यानी कि बढ़िया ब्रांडेड हेलमेट है ये स्टील बर्ड का। एंड अब हम बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स की। तो फ्रंट में आपको दिया जाता है एक ब्लैक कलर का एयर फ्लो के लिए एक सेटअप दिया जाता है, जिसमें अगर आप उसे बंद या उस पीछे या आगे करते हैं तो आपकी जो एयर है वो फ्लो हो जाती है। यानी कि अगर आप आगे की तरफ करेंगे तो आपकी हेलमेट के अंदर हवा आएगी और पीछे की तरफ से वो निकलेगी, जो आपको हेलमेट का टेम्परेचर कम रखेगी। एंड अगर हम इसको पीछे की तरफ करते हैं तो ये बंद हो जाता है, और अगर आपको ठंड या किसी का आपको नॉइज़ कैंसिलेशन नहीं चाहिए तो ये उसके लिए है। और पीछे की तरफ ही आपको दे दिया हुआ है एयर फ्लो, पीछे से हवा निकलती जाएगी तो आपके अंदर एक आपको गूठन नहीं होगी, क्या कहते हैं कि बफ आएगा नहीं अंदर से। और वाइट कलर में मैंने इसको परचेज़ करा हुआ है। पीछे भी की तरफ भी इसमें स्टील बट का नाम दिया है और ये 580 mm का है, जो मेरे सिर में तो काफ़ी इजीली तरीके से फिट हो जाता है। अब बात करते हैं इसके इंटरनल की। तो सबसे पहले मैं अपना कैमरे का फ्लैश चालू कर लेता हूँ। तो इसका जो इंटरनल आप देख रहे हैं काफ़ी बढ़िया है और आपको एक अंदर से एक लाइट फील देगा, यानी कि बहुत हल्का है। और अंदर इसके 2 पॉकेट दी हुई है जिसमें आप अपना क्या कहते हैं उसे सेटअप कर सकते हैं ब्लूटूथ इंटरकॉम को, और कनेक्ट हो सकते हैं एक दूसरे के साथ में। और इसका जो फ्रंट में जो GoPro के लिए चेन माउंट है, इसके भी काफ़ी सारी वीडियोस यूट्यूब पे वैसे आ जाएंगे, तो उसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि चेन माउंट हो पाएगा या नहीं। और आप देख सकते हैं कि जो आपके ईयरफोन के लिए आइट साइड, यानी बेसिक ईयरफोन्स नहीं, जो आपके इंटरकॉम के साथ आते हैं, और माइक के लिए अलग से उन्होंने स्पेस दे के रखी है, जो कि सिर्फ ब्रांडेड हेलमेट में आती है। और ये 2000 रुपये या तो 1900 रुपये में सबसे बढ़िया हेलमेट है मेरे हिसाब से। मैंने इसे ऑफलाइन मार्केट से परचेज़ करा हुआ है, और ऑनलाइन मार्केट में तो काफ़ी महंगा है, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में 1900 रुपये में आपको पड़ेगा। बारगेनिंग करेंगे तो और सस्ते में हो जाएगा, लेकिन मेरे को बारगेनिंग में इतना वो है ही नहीं, तो मैंने नहीं करी थी बारगेनिंग। तो मैंने आपको बता दिया। और अगर हम देख सकते हैं इसमें 3 आपको लेवल दी जाती है। फर्स्ट लेवल अगर आप करेंगे तो एक तरीके से बंद होगा, और सेकंड में दूसरी तरफ से आपको ऊपर से वो बंद हो जाता है। और अगर चारों तरफ से देखें तो ज़्यादा बड़ा भी नहीं है साइज़ में कि आप पतले हो और आपका ये बड़ा दिख रहा, तो काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी हल्का है, काफ़ी अच्छा दिखने में ये हेलमेट है। और बस ये सब कुछ इस हेलमेट के बारे में। तो बस मेरे को बहुत बुरा लग रहा है कि मैं इंक्लूड नहीं कर पाया जो इसका मेन फंक्शन, जो इसका मेन फीचर है, जो इसका स्क्रैचलेस ग्लास वाइज़र है, वो मैं से नहीं कर पाया। तो दोस्तों, इस वीडियो को पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद, बाय।